एक हरा भरा जंगल था। उस जंगल में एक छोटा सा मंकी रहता था जिसका नाम था चिंटू। चिंटू बहुत हाई क्यूरियस था और हमेशा कहता था, मुझे सब कुछ ट्राई करना है। उसका बेस्ट फ्रेंड था मोती एलिफेंट। मोती थोड़ा स्लो था पर बहुत स्मार्ट। एक दिन चिंटू बोला, चलो मोती, आज हम रिवर के इस पार जाएंगे। चिंटू बिना सोचे कुड़ने हाय वाला था, तभी मोती ने यूज अपनी ट्रंक से पकड़ लिया। दोनों ने मिलकर पास के पैटर्न और लकड़ियों से एक छोटी सी बोट बनाई। धीरे धीरे वो रिवर पार कर गए। चिंटू खुश हो गया और बोला, थैंक यू मोती,